8 सितंबर 2025 9 बज रहे हैं। हैदराबाद में तूफ़ानी बारिश शुरू हो चुकी है। वहाँ से सैलाब भी निकल चुका है सक्खर की तरफ से। तो अब देखते हैं फ्रेंड्स, अल्लाह बेहतर करेगा, दुआएं करें सबको। बाकी केपी के और वहाँ तो तबाही बहुत मची है। हैदराबाद में हमारे अल्लाह रहम करे। ठीक है, हैदराबादियों दुआ करना।